एक्सरसाइज से यूज कितना लगता है? 5 से 10 मिनट, इससे ज़्यादा नहीं लगता है। आप टाइम लेके करिए, मैक्सिमम टाइम नहीं लगता है और वो देखिए घंटे करते हैं। तो कोशिश करिए आप जैसे जैसे एक्सरसाइज करते जाएंगे, आपका ये एरिया जैसे जो आपकी एक्सरसाइज में थी वो धीरे धीरे स्ट्रांग हो जाएगा। और जो खाते पीते हैं हम लोग, जैसे कुछ चीज़ें हमने कहा नहीं खाना है फिर कम खाना, तो उससे क्या होती है, सब एरिया स्ट्रांग होती है, बनते हैं, मजबूत होते हैं। हम खाने में ध्यान देंगे तो धीरे धीरे कमजोर हो जाते हैं, फिर वही दवाएं खाने लोगों को देते हैं कि